के घुटने में बहुत दिनों से दर्द था, ठीक है। तो ये मेरे पास आए। कितने दिन से दर्द है बहन जी? जब देख के बोलो। 3-4 सालों से। 3-4 साल से क्या क्या दिक्कत होती थी आपको? मैं बैठ नहीं सकती थी, चल नहीं सकती थी, और सब कहते थे कि ये पैर भी टेढ़ा हो गया था। अब कैसा लग रहा? अब ठीक लग रहा कितने है। बार मालिश करवाए मेरे से? 3-4 बार। 3-4 बार इन्होंने मालिश करवाए। मेरा काम है सिर्फ मालिश करना, मालिश करके फिर ठीक हो जाते हैं। तो लोग डरते हैं कि भाई मालिश मत करवा देना, मालिश करवाओगे तो घुटना खराब हो जाएगी। ऐसी कुछ नहीं है। मैं कहता हूँ मालिश से हजारों रोग ठीक कर देता हूँ। मैं जो भी मेरे पास आते हैं मैं सिर्फ मालिश करता हूँ और कुछ नहीं करता। मालिश की तरीके होते हैं, किसकी नसें कहाँ बैठाना है, किसको नसें कहाँ उठाना है, तो मैं उस प्रकार से घुटने की नसें दबा देता हूँ, ये घुटना ठीक हो जाता है। तो जो किसी की घुटने में दर्द हो तो संपर्क करना चाहे तो मेरा नंबर लिखे, और ही 9810253560। तो बहन जी के घुटना आपका कैसा लग रहा? बहन जी अच्छा लग रहा है। अगले बार स्टॉल हिमाचल में लगाएंगे। बहन जी कहते हैं कि मैं तुम्हें हिमाचल ले जाऊंगा, आपने मेरे घुटने ठीक कर दिए, अब मेरे जैसे बहुत है पहाड़ों में, उन्हें भी ठीक करके आना। जय भारत, जय हिंद।